वेलकम बैक टू ह्यूमैनिटी हिस्ट्री व्लॉग। हम है ह्यूमन और आप लोग देख रहे हैं ह्यूमैनिटी हिस्ट्री व्लॉग। नशा, नशा एक ऐसा चीज है जो हमारा यंग जनरेशन को अंदर से खोखला कर रहा है। कोई नशा करता है बीड़ी का, कोई सिगरेट का, कोई शराब का, कोई तंबाकू, स्मैक, ऐसे पता नहीं कितने प्रकार के नशे पाल लेते हैं लोग, मौत को दावत देने लगते हैं। प्रतिवर्ष लाखों करोड़ों लोग नशे के कारण अपने जान से हाथ धो बैठते हैं। और इस नशा से कैसे बच सकते हैं हम लोग, और इसको कैसे अवॉइड कर सकते हैं, और एक अच्छा हेल्दी लाइफ हम लोग जी सकते हैं। गीता में लिखा है इंसान कितना भी अच्छा हो, भूल तो हो ही जाता है। तो भूल के वजह से, गलतफहमी की वजह से आदमी का एडिक्ट हो जाता है आदमी। तो एडिक्ट होने के बाद कैसे रिकवरी कर सकते हैं, ये सारे प्रोसेस कैसे होता है, और रिहैबिलिटेशन सेंटर क्या होता है, नशा मुक्ति केंद्रों में कैसे काम होता है, वो सब के बारे में जानकारी लेंगे। तो चलिए वीडियो में आप लोगों को ले चलते हैं रिवाइवल वेलनेस सोसाइटी पे। तो अभी मैं हूँ रिवाइवल वेलनेस सोसाइटी, तो चलिए अंदर चलते हैं। ये रिवाइवल वेलनेस सोसाइटी सुंदरपुर गुवाहाटी में अवस्थित है, और इसमें बहुत सारा एडिक्ट ठीक होके आज सोसाइटी में बेहतर लाइफ जी रहा है। अंदर घुसते ही हम लोगों को बहुत सारा मोटिवेशनल टेक्स दिखने को मिला। अभी हम लोग बातचीत करेंगे ये रिहाब का एक फाउंडर मेंबर जुगब्रोतो हजुरिका जी से। हमारा खुला ऑलमोस्ट 3 इयर्स होबो होइसे। सो आमी इते फाउंडर मेंबर 3 जन आसु। मायसेल्फ जुगब्रोतो हजुरिका, दीपांकर खातनिया आरो प्रांगण दास। सो आमी 3 जने एटु फील्डत आमार ऑलमोस्ट कम्बाइन एक्सपीरियंस। इजने आगते बेलेक बेलेक के बेलेक इंस्टीट्यूशन ऑर्गेनाइजेशन लोग इन्वॉल्व आसिलु। तो 3 जने एकेलगे मिली इखन आमी एस्टाब्लिश करलु आमार ऑलमोस्ट 3 इयर्स होबो। সো আমি এস্টাবলিশ করেছিলাম 2020 11 ফেব্রুয়ারি। আচ্ছা। সো লরা এনেকুৱা নহয় যে ড্রাগস খাইছে বা কিবা নিচা কৰিছে বুলি লৰাজন বেয়া বা সোসাইটিৰ পৰা দূৰ কৰি দিব লাগে, এনেকুৱা একো নহয়। এজন লৰা যোনজন আগতে সোসাইটিৰ পাৰ্ট আছিলে বা এডিকশ্যনৰ কাৰণে সোসাইটিৰ পৰা অলপ বেলেগ হৈ গ'ল, সেই লৰাজন আকৌ সোসাইটিত আমি একচেপ্ট কৰি ঘূৰাই আনিব পাৰোঁ। সো সেই মেছেজটোৱে আমি দিওঁ। সো আমাৰ ইয়াতে রিহেবিলিটেশ্যন যোনটো আমাৰ ইয়াতে ট্রিটমেন্ট হয়, এইটো 3 to 4 মান্থৰ কোর্স হয়। সো ইয়াতে আমাৰ এটা ট্রেইন টিম আছে, যত সাইকিয়াট ডক্টৰ আছে, সাইকিয়াট্রিস্ট, সাইকোলজিষ্ট আৰু ট্রেইন কাউন্সিলার্স। সো আমি গোটেইখিনি ইয়াতে অহা লৰাখিনিক আমি এনেকৈ ফেজ ওয়াইজ ডিভাইড কৰিলোঁ। আমি ডক্টৰৰ কামখিনি ডক্টৰে কৰে, সাইকোলজিষ্টৰ কামখিনি সাইকোলজিষ্টে কৰে, আৰু আমাৰ কামখিনি হৈছে কাউন্সিলিং, যিহেতু আমি ট্রেইন হয় এইটো লাইনত। সো আমি আমাৰ পাৰ্টখিনি কৰোঁ। সো ফেজ ওয়াইজ গোটেই ট্রিটমেন্ট পার্টটো কাস্টমাইজ করা হয়, কারণ সব লড়ারে ব্যাকগ্রাউন্ড বা এডিকশন বেলেগ থাকে। সো এটা ট্রিটমেন্ট আমি এজন লড়াক এটা ট্রিটমেন্ট, সেই ট্রিটমেন্টটো যে বেলেগৰ লগত কাম হ'ব এনেকুৱা নহয়। সো পেশেন্ট হিস্ট্রি ওয়াইজ ট্রিটমেন্টবিলাক কাস্টমাইজ করা হয়, কাক কেনেকৈ কেনেকৈ কি কৰিব লাগিব। সো সেনেকৈ গোটেই পার্টটো আমি ডিভাইড কৰিলোঁ। রুটিন রিহেবৰ রুটিনটো মেইনলি স্টার্ট হয় 7:30-ৰ পৰা। ওয়েক আপ টাইম থাকে 6:30 to 7:00 ওয়েক আপ টাইমত তাহলে উঠি মেলি ফ্রেশ হয়। তাৰপিছত য়োগাত বহিব লাগে। য়োগাত বহাৰ পিছত আপোনাৰ য়োগা কমপ্লিট কৰাৰ পিছত তাহাঁতৰ যোনে মানে ৰিফ্ৰেছমেণ্ট কৰাৰ পিছত তাহাঁতৰ আকৌ আমাৰ বেলেগ ছেচন আছে, এটা ক্লাছ ছেচন আছে আমাৰ, যোনটো এডিকশ্যনৰ ওপৰত টপিকবিলাক আমি ক্লাছ লওঁ, ক্লাছ হিচাপে লওঁ যে নিচাৰ পৰা কেনেকৈ দূৰত থাকিব লাগিব, বাহিৰত ওলাই গৈ উইদাউট নিচা কেনেকৈ লাইফটো কটাব পাৰি। চ' সেনেকৈ আমাৰ কিছুমান ক্লাছ আছে। সো এনেকৈ বেলেগ বেলেগ ছেচন আছে, মেডিটেশ্যন আছে, তাৰপিছত এটা আছে ইনভেণ্ট্ৰি বুলি কয়, য'ত তেওঁলোকৰ ডেইলি থটছখিনি লিখিব লাগে। বহুতে নিজৰ থটছখিনি ক'ব বেয়া পায় মনত কি চলি আছে, চ' এইটো বস্তু আমি লিখি পেলাই উলিয়াব দিওঁ। চ' বেলেগ বেলেগ এনেকৈ ছেচনছ আছে। চ' আপ টু 9 ডিনাৰ কমপ্লিট হোৱাৰ পিছত 10:00 বজাত আমাৰ লাইট অফ, তাৰপিছত আকৌ নেক্সট ডে মৰ্ণিং 6:30 to 7:00 পৰা ছেচন আকৌ ষ্টাৰ্ট। ইনসে বাতচিত হোনে কে বাদ হম লোক অন্দর কি হাল চাল দেখনে কে লিয়ে পারমিশন লেকে अंदर आ गए, और ये देख सकते हैं आप लोग अंदर का नज़ारा, और ऐसे रहता है ये यूजर लोग। और एक अच्छा बात ये है कि कोई अगर अपना एडुकेशन कंटिन्यू करना चाहता है यहाँ पे आके, वो भी करने का फैसिलिटी प्रोवाइड करता है रिवाइवल वेलनेस सोसाइटी। ऊपर आके हम लोगों को देखने को मिला यहाँ पे सेशन हो रहा है, और नशा से कैसे दूर रह सकता है वही इन लोगों को सिखाया जा रहा है। सर्वाइव करना पड़ेगा हम लोग, नॉर्मल आदमी जैसे जीता है ऐसे हम लोगों की कोई उन लोगों का
इसका बनना पड़ेगा। अरुणाचल से ना? यू आर फ्रॉम अरुणाचल? अभी हम लोग बातचीत करेंगे अरुणाचल प्रदेश से आके यहाँ पे ठीक होने के बाद। ये लड़का अभी सर्विस दे रहा है यहाँ पे, दूसरे को सिखाता है कि कैसे नशा से दूर रह सकते हैं। उनसे थोड़ा बातचीत करते हैं। तुमको नमस्ते, हमारे ह्यूमैनिटी हिस्ट्री ब्लॉग की तरफ से। योर गुड नेम? तपोंग तकसिंग। तो ये रिवाइवल वेलनेस सोसाइटी में तुम कब ज्वाइन हुआ? स्टार्ट कैसे हुआ तुम्हारा ये जो ये एडिक्शन का जो था? हाँ। मेरा ये बहुत साल से था लेकिन हमको मालूम नहीं था। अच्छा अच्छा। कि हम ये एडिक्शन में है बोल के। हाँ हाँ। ये रिवील तो घर वाला लोग ही पता किया था कि है मेरा में, लेकिन फिलहाल रिहेब का जर्नी में बोलने से हमको ऐसा कुछ मालूम नहीं था कि रिहेब क्या होता है। अच्छा। ऐसा कुछ आउट ऑफ नॉलेज था। तो वो जर्नी में वो घर वाला लोग ही पता करके मालूम किया कि होता है। बाद में तो तुमको भी पता चला कि मैं जो जिसमें हूँ वो एक मतलब खराब जिंदगी है, उसमें अगर तुम रहता तुम्हारा अभी बहुत कुछ चला जाता। तो तुम यहाँ पे आया, भगवान का लाख लाख शुक्रिया कि अच्छा है। तो वो तुमको कैसे पता चला कि जो मैं ये कर रहा हूँ तो बहुत मतलब मैं एक खराब रास्ते में अभी जा रहा हूँ? रियलाइजेशन पहले हुआ है। चाहिए बोलता आदमी को ना एक मोटिवेशनल। हाँ। और जो एक क्रिपल करने के लिए आदमी को जैसे एक घास में एक पौधा उठने के लिए क्रिपल होते हैं ना। हाँ, हाँ, वो चीज़ जो हमको यहाँ में आगे मिला है जो RWS में ना। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ। वो चीज़ RWS बाहर में नहीं मिला है, वो चीज़ यहाँ हमको एक सपोर्ट टाइप में मिला है। तो खुद तो इतना एफर्ट भी नहीं लगाया है जितना पहले लगाता था। बाहर में भी एफर्ट किया है लेकिन नहीं कर पाया ना। कितने मंथ में तुम रिकवरी किया? फिलहाल तो बहुत छपे लगा है, 5 मंथ 6 मंथ। अभी तो एकदम क्लियर है, बेसिक में अब था है ना। जो सब अपना मन में है, सब है कि नहीं? अगर मन में अगर तुम्हारा वो नहीं रहेगा कि मैं वो नहीं करूँगा तो कर सकते हो, सब अपना मन में रहता है सब। तो अभी यहाँ पे सर्विस में तुम क्या क्या करते हो? मतलब जो जो हमको बेसिक ट्रेनिंग में मिला है मैं जो नया लड़का आता है उन लोगों को मतलब देखभाल करना, कैसे कैसे क्या करना, टाइम टेबल रूटीन ये सब फॉलो कराना। डिसिप्लिन तो मेंटेन हो जाएगा बोला, फोर्सफुली नहीं कराते हम लोग। अच्छा। अपना विलिंगनेस में सार लोग भी जैसा हम लोग को सिखाया है तो वही हिसाब में हम लोग भी वही इसको हम लोग स्टेप 12 को पास कर रहे हैं हम लोग ना, कैरी ऑन कर रहे हैं कि हम लोग जैसा सिखाए वो लोग भी ऐसे ही सिखाए हैं। लेकिन हर आदमी सेम नहीं होता है बोलता है, सेम नहीं होता, किसी किसी का प्रोसेस जो अलग होता है। हाँ। किसी को अलग ढंग से सिखाना पड़ता है, किसी को वही सेम प्रोसेस पे ना। हाँ, वो तो बात है। तो ये था हमारा साथ अरुणाचल से, तुमसे मिलके अच्छा लगा और आशा रखते हैं कि तुम्हारा जो फ्यूचर जिंदगी है अच्छे से गुजरे, तो इसलिए बहुत अच्छा लगा और होप तुम और आगे तुम्हारा जो गोल है ऐसी पे फुलफिल कर सको। तो थैंक यू वंस अगेन। अभी जो शख्स आप लोग देख रहे हो वो भी एक एडिक्ट था और अभी वो ठीक होके एक अच्छा सा जिंदगी जी रहा है सोसाइटी में। उनसे सुनते हैं कुछ बातें। पहले तुमको ह्यूमैनिटी हिस्ट्री ब्लॉग की तरफ से नमस्ते। योर गुड नेम माय दिब्बो डॉक्टर। दिब्बो। तो ये भी एक एडिक्ट था, पहले था, अभी नहीं है, अभी हाँ रिकवर कर चुके हैं। तो इनसे सुनेंगे इनका स्टोरी। तो मेरा मतलब बचपन से ठीक ही था सब कुछ। अच्छा। घर में भी मतलब सब कुछ ठीक ही था, क्रिकेट खेलता था मैं। अच्छा। डिस्ट्रिक्ट लेवल में भी खेल चुका है। अच्छा अच्छा। सीनियर लेवल में तो वो सब ही था। बचपन से एक क्यूरियोसिटी था कुछ अलग होने। अच्छा अच्छा। कब अपने ये चीज़ शुरू किया था, मतलब लत आपको कब लगा? वही एक्चुअली मैं बहुत पहले से नशा करता था, डिफरेंट सब्सटेंस, अलग अलग सब्सटेंस लेता था। अच्छा। पर्टिकुलरली जब फाइनली मैं हेरोइन का साथ मेरा ऐसे इंट्रोड्यूस हुआ था आपका 2008 में। 2008। हाँ। पहले तो ऐसे जस्ट फॉर ट्राई ऐसे लेगा,
कैसा लगता है, ट्राई किया था, तो धीरे धीरे मतलब कैसे एडिक्शन में घुस गया खुद को ही मालूम नहीं था। धीरे धीरे सब कुछ धीरे धीरे ख़त्म होता गया ना, मेरा जो एजुकेशन का वो था बराए बराए एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ सोसाइटी में मुझे थोड़ा बहुत अच्छा पता था आदमी लोग, वो सब ग्रेजुअली कमता गया और मैं मतलब उन्हें धीरे धीरे पेरेंट के ऊपर डिपेंडेंट होने लगा ना, और एक टाइम ऐसा हो गया मैं पूरा अकेला हो गया। थिंकिंग प्रोसेस ऐसा था कि अगर किसी के साथ मैं रिलेशनशिप रहेगा, फैमिली मेम्बर ही हो, वो लोग मुझे समझाएगा, गाली देगा, वो सब मुझे अच्छा नहीं लगता, तो मैं खुद को आइसोलेट कर लिया अकेला। तो वैसे और एडिक्शन के वजह से मैं बहुत कुछ खोया भी है, सब कुछ, मेरा खुद का आइडेंटिटी, मेरा फैमिली का रिलेशनशिप, इवन दो मेरा मम्मी पापा का सब रिलेशनशिप खत्म खराब और ख़राब हो गया था ना। लास्ट टाइम ऐसा हुआ लोग फेडअप हो गया ना, तो छोड़ दिया मतलब हमने, अच्छा जो करने का ट्रीटमेंट भी नहीं देगा, ड्रग्स पीना है पियो ठीक होना है, लेकिन हम लोग से कुछ मत मांगो और उम्मीद भी मत रखो, वो चीज़ ना बहुत खा गया मुझे अंदर से, मतलब होपलेस हेल्पलेस मतलब ऐसा सिचुएशन हो गया था मेरा कि इतना त्रास्त हो रहा है आदमी लोग का ना कि हेल्प मांगने के लिए जगह नहीं है, मतलब इतना त्रास्त हो गया था ना, हेल्प चाहिए लेकिन मैं मांग नहीं पा रहा, ऐसा हालत हो गया। तो अंदर से कहा है ठीक होना है और ये रिवाइवल के ऊपर बहुत ग्रेटिट्यूड रहेगा, स्पेशली हम लोग तीनों अथॉरिटीज के ऊपर मुझे मौका दिया ना, मैं जस्ट उंगली बराया हेल्प चाहिए खींच लिया डायरेक्ट, आओ हम लोग हैं वही है। आने के बाद ट्रीटमेंट पीरियड में हमको बहुत रियलाइज भी हुआ है कि मेरा गलती कहाँ होता है, हो रहा था पास्ट का, हाँ पास्ट का, क्यों मैं नहीं सक रहा है, इच्छा है ठीक होने के लिए लेकिन मैं नहीं सक रहा है, और कुछ रियलाइजेशन हुआ मतलब क्या क्या मेरा गलती है, लेकिन स्टे क्या है वो सब उसके ऊपर मैं धीरे धीरे काम करता गया वही है। और इसका लिख में एक अलग लाइफ है, बेटर लाइफ है, मेरा विजन अभी पॉजिटिव है, सब कुछ ख़त्म हो गया था एक टाइम, मतलब मैं देखने के नज़रिए भी निगेटिव था, मतलब कहाँ पर मेरा फ़ायदा होगा क्या होगा, मतलब ही बन गया था, मतलब अगर मैं सपोज आप लोग से बात कर रहा हूँ तो अगर मेरा मतलब नहीं होगा तो मैं बात ही नहीं करेगा, अगर मैं बात कर रहा है तो मैं कुछ ले गया आप लोग से, कुछ मतलब रहेगा ऐसा बन गया था। आज का डेट में वो नहीं है, थोड़ा बहुत फीलिंग्स है, इमोशंस है, इमोशंस जो एक टाइम में ख़त्म हो गया था एडिक्शन का द्वारा, और वही है याद आता है पास को, तो पास को मतलब याद रखते हम चल रहा है, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है अगर मैं मेरा पास को भूल जाएगा तो मैं ठीक भी नहीं रह पाएगा ना, क्योंकि मेरा आइडेंटिटी वही अभी मेरा आइडेंटिटी है ना कि मैं कहाँ से उठ के आया, अगर मैं वही भूल गया तो फिर से मैं गिर सकता है, रिलैप्स हो सकता है। ड्रग्स मतलब यूज़ करना अच्छा बात नहीं है, सोच सकता है सब लोग कि मज़ा लगता है लेकिन मज़ा सज़ा बन जाता है, राइट, जो सज़ा भी हम लोग भुगत रहे हैं ना वही है। और एक बार बोलेगा इम्पॉसिबल भी नहीं है, अगर आप दिल से चाहेगा तो छोड़ सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं, लेकिन उसके लिए कुछ काम करना पड़ेगा, जैसे हम लोग को गाइडेंस देता है ना कि ऐसा फॉलो करो ये करो, वो स्टेप्स में आपको चलना पड़ेगा, वो सभी है। अभी देखा है तो क्लीन लाइफ में बहुत मज़ा है, मज़ा है, बहुत मज़ा है। अभी हम बोलेगा मेरा ये मतलब डिपो सेकेंड पार्ट है, पहले वाला मतलब अलग था, न्यू लाइफ है, सब कुछ नया है, तो अच्छा लग रहा है। तो आपका जो एक्सपीरियंस आपने शेयर किया, और मैं चाहता हूँ ये हमारा ह्यूमैनिटी हिस्ट्री ब्लॉग के जरिए दूसरे भी देख सके कि दिब्बो कहाँ पे था और आज कहाँ पे है। होप कि और आप आगे जाए, आपका जो गोल है जो वो ऐसी हो सके, हमारा तरफ से ही मतलब दिल से रहेगा
तो आपसे बात करके अच्छा लगा। और आपका जो स्टोरी है एक यूनिक स्टोरी है कि एक लड़का ऐसा पोजीशन में था आज वो मतलब दूसरे को सिखा सकता है, राइट। तो नाइस टू मीट विथ यू, अच्छा लगा। राइट बहुत अच्छा लगा। और यही मतलब हमारा दिल से रहेगा कि तुम्हारा जो गोल है तुम अचीव कर सको और ये लाइफ में दोबारा भूल से भी नहीं आना है इसमें। अभी हम लोग बातचीत करेंगे रिवाइवल वेलनेस सोसाइटी का और एक फाउंडर मेंबर दीपंकर खटोनियर जी से। योर गुड नेम सर? आई एम दीपंकर खटोनियर, डायरेक्टर ऑफ रिवाइवल वेलनेस सोसाइटी। अच्छा, डायरेक्टर ऑफ रिवाइवल वेलनेस सोसाइटी। तो हम लोग बहुत कुछ जानकारी लिया ये आप लोगों का रिवाइवल सोसाइटी के, वेलनेस सोसाइटी के बारे में। ये दादा भी हम लोगों को बहुत सारा इन्फॉर्मेशन दिया और आप लोगों का यहाँ का स्टूडेंट जो यहाँ से रिकवरी हुआ है उन लोगों से भी हम लोग मालूमात लिया कि कैसे होता है। लास्ट में आपसे थोड़ा बहुत जानने की कोशिश करेंगे कि जो आप तो यहाँ पे मतलब एक टीचर के रूप में काम करते हो, हम ऊपर पे भी देखा आपने सेशन कर रहा था, तो आप अपना थोड़ा एक्सपीरियंस शेयर कीजिए और कैसा स्टूडेंट आपको मिला, मतलब कैसे आपने उसको हैंडल किया, वो थोड़ा फ्यू वर्ड में। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम वेलकमिंग एवरीवन टू दिस चैनल ह्यूमैनिटी हिस्ट्री ब्लॉग। सो थैंक यू फॉर कवरिंग अस। फर्स्ट ऑफ ऑल तो वही है कि मेरा भी हिस्ट्री एज अ रिकवरिंग एडिक्ट है 12 साल से। तो हम भी पहले ऐसा था, तो अभी खुद ठीक हुआ है बोल के रिहेबिलिटेशन करके। तो उसके बाद हम लोग तीन लोग रिकवरिंग बैकग्राउंड से हम लोग ये फाउंडेशन शुरू किया था और तब से अभी तक हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि यंग जनरेशन को ना नशा मुक्त करें बोल के। तो एंड द सेकेंड पार्ट इज़ कि जो हम लोग के पास क्लाइंट आता है, तो एक तो हम लोग का अपना अपना खुद का नेटवर्क है। तो जो बच्चा लोग यहाँ से ठीक होके गया है तो वो लोग भी अपना अपना गांव में जाके एक मैसेज देता है। रेफरेंस तो उन लोग का एक को देख के फिर दूसरा लोग भी आता है। एंड सेकेंडली वी हैव आल्सो गॉट अ नेटवर्क विथ लोकल पुलिस ऑफ असम एंड अरुणाचल आल्सो। सो वो लोग भी कभी कभी, अभी जैसे आप लोग न्यूज़ में मिलता होगा कि वो लोग जो लड़का लोग को पकड़ रहे हैं तो पेडलर को छोड़ के, पेडलर लोग को तो जेल टर्म मिलता है और जो लोग नशा में यूजर्स। सो उन लोग को हम लोग का पास ट्रीटमेंट के लिए भेजता है। तो फिर हम लोग पुलिस को रिपोर्ट देना पड़ता है कि कैसे वो लोग प्रोग्रेस कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। फिर वहाँ से फिर हम लोग पुलिस स्टेशन में हैंड ओवर करता है, फिर वहाँ से वो लोग फैमिली को कनेक्ट करते हैं। एक नेटवर्क वो है और थर्ड नेटवर्क है कि जो हम लोग का डॉक्टर्स है। सो डॉक्टर्स भी कभी कभी क्या करता है कि वो लोग डिटॉक्स फिर हॉस्पिटल में कराता है। तो करा के जिन लोगों को रिहेबिलिटेशन का जरूरत होता है, सब लोगों को रिहेबिलिटेशन जरूरी नहीं होता है। जैसे मान लीजिए बहुत हार्डकोर एडिक्शन में घुस गया तो उसके लिए डिटॉक्स हॉस्पिटल में करा के फिर हम लोग के पास रिहेबिलिटेशन के लिए भेजते हैं। तो जो ऑलरेडी मॉड्यूल बोला होगा कि हम लोग का काउंसलिंग, योगा थेरेपी, मेडिटेशन थेरेपी, उसका हिसाब से हम लोग कंटिन्यू करते हैं। और यहाँ पे आपका मतलब जो स्टूडेंट आता है असम से भी है और दूसरा स्टेट से भी है? जी, अभी तो बहुत सालों से हम लोग का 3-4 स्टेट है जिससे आता है, जैसे त्रिपुरा हो गया, मेघालय हो गया, असम तो है ही, फिर अरुणाचल है। सो ऐसे अलग अलग स्टेट से भी आता है। अच्छा, आपका कोई ऐसा स्टोरी होगा क्या कि जो यहाँ पे आया और आपने उसको पूरा मतलब गाइड करके अभी वो ठीक है? जी बिल्कुल है, ऐसा एक छोटा कोई स्टोरी रहेगा, मतलब वो बहुत ख़राब था ऐसा था, मतलब यहाँ पे आने के बाद ठीक हो गया, ऐसा एक छोटा स्टोरी अगर होता आप शेयर करते तो दूसरे को भी मोटिवेट होता? ऐसे तो बहुत सारा है लेकिन कोई कोई लोग खास होता है। जैसे खास इसलिए हम बोलेगा बिकॉज क्योंकि बहुत बार पहले ट्रीटमेंट कर चुका है हम लोग का, वो लोग पहले अलग अलग रिहेब में कर चुका है, लेकिन इस बार यहाँ पे आने के बाद वो लोग अपना लाइफ में 2-3 लोग हैं, हम नाम मेंशन नहीं ठीक, लेकिन अभी बाहर में वो लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। जैसे एक स्टोरी हमको याद आता है कि एक लड़का था जो ना घर से निकाल दिया था उसको। अच्छा। ना तो वो रास्ता में था तो वो में से रेलवे स्टेशन और मंदिर में सोता था वो। अच्छा। तो फिर हम लोग के पास आया
तो आने के बाद यहाँ पे वो एक साल बैठा है, वो वॉलेंटियरली बैठा था, तो उसका घर वाला और कोई भी नहीं था, तो हम लोग उसको फ्री ट्रीटमेंट दिया था बोल के। अच्छा अच्छा अच्छा। वो लड़का हम लोग जान पहचान का भी था, पहले से अलग अलग जगह में था। अच्छा अच्छा अच्छा। तो एक साल हम लोग का साथ बैठा वो, तो वहाँ से अभी छोटा सा एक दुकान खोला है वो ना, तो अपना इलेक्ट्रॉनिक का। अच्छा। तो वो तो क्या बोलते हैं मोबाइल वोबाइल ठीक करता अच्छा, है अच्छा, हाँ। तो खुद से किया है, तो अभी कभी कभी हम लोग का पास आता रहता है, तो उसको देख के हम लोग को बहुत अच्छा लगता है। उसका ऑलरेडी 2 साल हो गया बोलते हैं। और फिर अभी वो क्या करते हैं, वो किसी को अगर मदद चाहिए होता है तो वो खुद हम लोग का पास लेके आता है, तो उस हिसाब से वो खुद भी 3-4 लड़का को लेके आया है बोलते। तो एक है तो मौका मिलने से कभी उसका आप इंटरव्यू ले सकते हैं। ठीक है ज़रूर। तो बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आके और आपसे मिलके, बहुत अच्छा लगा हमको। और अभी हम हमारा ह्यूमैनिटी हिस्ट्री ब्लॉग के ज़रिए ये एक छोटा वीडियो पब्लिक के सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करेंगे कि दूसरे भी मोटिवेट हो। और एडिक्शन एक बीमारी है जो हो सकता है किसी को भी। गीता में लिखा है आदमी कितना भी अच्छा हो भूल तो हो ही जाता है, तो भूल के वजह से किसी की वजह से आदमी को होता है। उसका भी रास्ता है, आप लोग नहीं बोलूँगा कि यहाँ पर आए, बहुत सारा रिहाब है, जा सकते हो, यहाँ पे भी आ सकते हो कांटेक्ट करके, यहाँ पे बहुत अच्छा फैसिलिटीज़ मिलेगा। और आज के लिए इतना ही, थैंक यू। थैंक यू सो मच। फिर मिलेंगे कोई नए आदमी के साथ, नए जगह पे, नए स्टोरी के साथ। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।